हेलो दोस्तों, मैं हूँ अर्जुन श्रीवास्तव और आज के इस वीडियो में हम खेलने वाले डोंट प्रेस द पिगी हेड। ये वैसे क्या था, मैंने गलती से बटन दबा दिया। तो चलो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमको नीचे जाए गाइस। क्या सबसे पहले लाइक सब्सक्राइब शेयर नहीं सब्सक्राइब और कमेंट बताइए कि आपको कौन सा गेम अच्छा लगता है। ये क्या है, 1 रुपया? ओ पेपा पिग। ओए, ये करने को पता नहीं था। बाप रे। अरे कबड्डी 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 कबड्डी। हल्ला बोल। ओए, अरे यार मैं कुछ ज्यादा ही पीछे चला गया था। आक्रमण फिर से यार, आक्रमण। बस जंप करते चलो। टच कर दिए मैंने गलती से। आगे बढ़ो जवानों। ओए, आक्रमण खत्म हो गई। चेस मैसेकर टांग। ये मैं सेकंड आया, मेरे को सिल्वर मेडल मिलेगा। वो आगे बढ़ो जवानों। देखो बटन प्रेस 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 प्रेस। ये प्रेस नहीं हो रहा, मैं जा रहा हूँ। चलिए धीरे धीरे प्रेस नहीं हो रहा गाइस। ये ठीक है। ये पेपा पिग कैसे बना? अरे गाइस ये प्रेस नहीं हो रहा, दबी नहीं रहा ये बटन गंदा सा। चक्कर हो रहा है इसके ऊपर भी। प्रेस दब। नहीं, इस बार मैं थर्ड आऊंगा। चुराते जाओ मजा आ रहा है। गाइस बताओ मैं जाऊं या ना जाऊं? पार्क को मेरा फेवरेट। जाऊं तो यहाँ से स्टार्ट करना है। इन सबको जाने दो। अरे तुम जाओ पहले। ये आ गया वो। पहले यार तुम लोग ही जाओ। ओ भाई यार मेरे को जान दो ना। ऊपर चल, ऊपर। 1 2 3। ओफो, अबे यार इनकी वजह से फंस जाता हूँ मैं हमेशा। अरे थोड़ा तो लिहाज कर लो। कौन मेरा? ओ तेरी पिगी। ओ भागो यहाँ से। मेरे सारे वो मेरे दोस्त मुझे आक्रमण आक्रमण आक्रमण। ओ बाप रे, पकड़। एक और जल्दी चल ले चलो पकड़। शॉप में तो क्या क्या है मत दो। बटन को प्रेस करो, दब। ओ तेरे की। ओ अरे यार डर लग रहा है वैसे करना। ओ तेरी की। अच्छा इनके ऊपर जो पैर रखेगा वो मर जाएगा। अच्छा समझ आ गया। हम बच गए। प्रेस
दब दब दब। क्या है ये? क्या है ये? ओ अच्छा समझ गया, समझ गया। आक्रमण। अब ये मस्त गेम है, ये सही गेम। ओफ, हल्ला बोल। कबड्डी। अरे मैं जंप किया था। हल्ला बोल। भागो। अभी थोड़ी देर पहले सच्ची में भागो। जंप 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 जंपी जंपी जंप जंपी जंपी। ओ अरे यार, जंपी जंपी जंप जंपी जंपी जंप जंपी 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 जंप जंपी जंप। कहाँ से आ रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं? मेरे लिए रुको। क्या है, क्या है ये? इस पे खड़ो। पर करना क्या है? बटन को फिर से प्रेस करता हूँ। ओए अरे मेरे को नहीं पता था। फिर से वही बात। आक्रमण। ब्लू वाले खड़े हो जा। अच्छा इसमें चूज करना है कौन सा राइट है कौन सा रॉन्ग है। मैं ग्रीन वाले पे ज्यादा चांसेस। किसने मेरे को मारा वैसे? जंपी जंपी जंपी। लो मेरी लो हो गई। जंपी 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 जंप जंप। तो तरीक है। सर आप कौन? सर मैं रेडी नहीं था। मेरे को बिल्कुल मस्त जगह पे। ओ नहीं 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 मुझे। अरे मैंने कहीं और स्टेप करने को कहा था, मैंने कहीं ये वाला लगा नहीं। ओफो क्या यार। बच गया। जंपी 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 जंप। ओए क्या गाड़ी। तो तेरी सो इजी मैन। अबे अभी तो मैं इसके ऊपर चला था, मेरे को कुछ नहीं हुआ था। आगे बढ़ो। ये हम जप जाए जप जाए जप जाए। ओफ सबसे खतरनाक वाला। इसके टक्कर लग के ओ चलो इतने पैसे में कुछ आएगा। जेट पैक 300 पॉइंट्स। आर यू किडिंग? मेरे पास तो इतने पॉइंट्स हैं भी नहीं। अरे हटाओ ना ये। फिर से वही यार। कितनी बार रीप्ले करोगे? रीप्ले मत करो, रीप्ले भागो। किसके ऊपर खड़ा हूँ मैं? इसके ऊपर खड़ा जाता हूँ। अबे अरे कैक्टस से मजबूत होता है। मेरे को ये इतना मेरे को पता है। ओए क्या? ओ भागो पिगी। मैं जानता हूँ इस पिगी को। पेपा जंपी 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 जम जम जम। बच गया। टिंगू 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 टिंगू। प्रेस कर दिया मैंने, प्रेस। फिर से यार कितने बार वो तो नया नया लाश यार। वो देखो आ रहा टॉप बुशाय 26। हल्ला बोल हल्ला बोल हल्ला बोल। अगर मेरे कॉइन्स माइनस ना होने थे ना तब तक हो जाता। 100-200 तो हो जाते। आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे। ये ले हम किसी से डरते नहीं है। ये ले यार। ये ले बेटा। टच करते करते बचाऊं मैं। खत्म।
लेकिन पिगी बटन का बटन पागल, प्रेस करना पड़ेगा इसको ऐसे, प्रेस। इनको टच नहीं करना है, मेरे को समझ आया, मेरे को पल्ले पड़ गई, इनको टच नहीं करना है। So easy man, so easy। पर अब नहीं होगा easy। I am pro man, इस गेम में प्रो बिल्कुल नहीं हूँ, लेकिन मैं प्रो की तरह खेला। I am pro man, पूरे रोब्लॉक्स में प्रो। अरे हम तो यहाँ खड़े हो जाते हैं यहाँ पे। ओह शिट, एंड टाइम पे मर गया, मतलब कोई पल्ले नहीं पड़ता है। ओ भाई आगे बढ़ो जवानों, अब इनसे कुछ होता भी नहीं है। ओ तेरी बोल्डर्स, क्या कुछ भी। वैसे एक मिनट, वहां से बोल्डर कैसे गिर गए, कहाँ गए? सुनामी आ रही है, सुनामी आ रही है, जल्दी ऊपर चलो, सुनामी आ रही है, ऊपर चलो। कितनी बिल्डिंग है, कुछ ज्यादा ही लंबी बिल्डिंग है ये तो। बस नीचे ना गिरूं। तुम लोग जाओ पहले, मेरे को नीचे नहीं गिरना, तुम लोग जाओ। ये हम बच गए, तालियां बजाओ, खुशियां मनाओ। मरते मरते बच्चे हैं वैसे हम तो। सुनामी इतनी सी बिल्डिंग से, ओ तेरी बाप रे, इतनी ऊंचाई से अगर असली, ओ तेरी, अबे क्या है ये, व्हाट इज दिस? रुके रहो। अरे यार मैं कुछ नहीं चल पा रहा यार, ये बक्से ने मेरा रास्ता रोक रखा है। गया ऐसे भागते रहो, जंप करो, ये बिल्कुल स्किपिंग रोप की तरह है, स्किप करो। ओए ओ तेरी, अच्छा जहाँ ये ब्लैक है वहाँ पे बोल्डर गिरेंगे आसमान से, लेकिन आसमान से तो पानी टपकता है ना, बोल्डर्स कब से टपकने लगे? ये लगता है कि भगवान जी को नया स्पीसीज आया है, नया वाला स्पीसीज को छोड़ो। मैं जंपी ओ एक है, कितनी बार रीप्ले करोगे वो, रीप्ले का पूरा कितनी बार, बस ऊपर जंप। So easy man, so easy। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो यहीं पे खत्म होता है, पर अगले वीडियो के लिए हम तैयार रहेंगे, तब तक के लिए गुड।